नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू पीके स्पेशल क्लासेज। पीके स्पेशल क्लासेज में आपका स्वागत। दोस्तों फाइनली 27 तारीख की भी टाइपिंग समाप्त हो चुकी है। वैसे स्टेनो का तो टाइपिंग समाप्त हो चुकी थी कल। आज से दोस्तों क्लर्क वाली टाइपिंग स्टार्ट थी और आज 27 तारीख थी। कल 28 और 29 तारीख को भी क्लर्क की टाइपिंग है। तो 27 तारीख की टाइपिंग समाप्त हो चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ किस टाइप का मटेरियल आया है, टाइप करने के लिए किस टाइप का पैसेज आया है। तो सुबह वाले जो टाइम में दोस्तों पैसेज आया था वो लाल बहादुर शास्त्री के ऊपर निर्भर था कि उनका जन्म इस सन में हुआ था, ये यहाँ के रहने वाले थे, इनके पिताजी का नाम ये था, माता जी का नाम ये था। तो इस टाइप का जो है पैसेज आया था हिंदी में। और इंग्लिश में जो पैसेज आया था वह था मोबाइल कम्युनिकेशन के बारे में। जो शाम वाली मीटिंग में दोस्तों वह जो पैसेज आया था वह डेमोक्रेसी के बारे में आया था इंग्लिश वाले में, और हिंदी वाले में विचारों पर जो है आया था पैसेज। तो चलिए, कुछ कन्फ्यूजन था जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मैसेज आ गया था, इसलिए मुझे इलाहाबाद जाना पड़ा और इलाहाबाद जाकर मैं आपके सारे कन्फ्यूजन को दूर करने का प्रयास किया। लेकिन एक कन्फ्यूजन अभी रह गई है, उसके अलावा सारी कन्फ्यूजन अब दूर हो जाएगी। और बहुत लोग यह बोल रहे हैं कि जो है डेमो नहीं दिया जा रहा है, डेमो नहीं दिया जा रहा है। ये तो सही बात है, लेकिन डेमो आप ले सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको ट्रिक बताऊँगा किस प्रकार से आप डेमो ले सकते हैं, उस प्रकार से आप डेमो ले सकते हैं। चलिए मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि ये नोटिस आप देख रहे होंगे, यहाँ पे पांचवा जो नोटिस था किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि नो ऑटो स्क्रोलिंग इज अवेलेबल इन द टाइपिंग टेस्ट इफ योर टाइप्ड कंटेंट एक्सीडेड द पेज साइज स्क्रोलिंग मैनुअली टू गो थ्रू द कंटेंट। तो मैं आपको इसका बता देता हूँ। इसका जो है आपको एक मैनुअली करके दिखाता हूँ, तभी आपको समझ में आएगा। बहुत लोग कमेंट किए थे कि सर आप इसको जो है मैनुअली करके बताइए। देखिए कि यहाँ पे मैंने आपको टाइप किया हुआ हूँ, यहाँ पे देखिए टाइप किया हूँ एक वर्डपैड पे। यहाँ पे टाइप है लोकसभा के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है अखिल का के बारे में। के बाद में जैसे ही मैं MS वर्ड पर टाइप करूँगा, जैसे कि मान लीजिए नाम मैं टाइप करता हूँ, तो देखिए ऑटोमेटिक है नीचे आ गया और नाम दिखाई दे दिया है। लेकिन उस सॉफ्टवेयर में जो है आप यदि नाम लिखेंगे तो नाम ऐसे नीचे लिखा रहेगा, दिखाई नहीं देगा। तो आपको स्क्रोलिंग करना पड़ेगा मैनुअली। इसका मतलब कि माउस का यूज़ करना पड़ेगा। माउस में जो बीच वाला गलारी होती है उसको ऊपर करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से इसको कहते हैं स्क्रोलिंग। और या तो इस टाइप से आप कर सकते हैं, या आप यहाँ पे देख सकते हैं माउस से पकड़ के यहाँ पे नीचे ड्रैग करेंगे, इसको भी स्क्रोलिंग कहते हैं। तो ये दिया गया है कि मैनुअली आप इस प्रकार से करना है, यानी कि ऑटोमेटिक जो है आप टाइप करेंगे तो नीचे का मटेरियल नहीं आएगा। यह दोस्तों आपको हिंदी में तो नहीं इश्यू होगा, हिंदी में तो एक ही पेज में जो है टाइप हो जा रहा है। लेकिन यदि इंग्लिश का है तो इंग्लिश में आपको एक बार स्क्रोलिंग करना आवश्यक है, यदि आप पूरा मटेरियल टाइप कर रहे हैं तो चलिए आपने तो समझ लिया होगा। ये जो पाँचवा जो इसमें लिखा हुआ था, बहुत सारे लोग बोले थे नहीं समझ में आ रहा है ऑटो स्क्रोलिंग वाला। तो आपको मैं बता दूं कि यही है कि आपको माउस का यूज़ करना पड़ेगा। माउस में जो गलारी है उसको यूज़ करना करिए, या तो आप यहाँ से पकड़ के जो है नीचे लाइए, तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। दूसरा जो दोस्तों कन्फ्यूजन था कि दो शब्दों के बीच में कितना जो है स्पेस दे। बहुत सारा जो भी कन्फ्यूजन हो रहा था कि 5-5 स्पेस देना, ऐसा कुछ नहीं है। याद रखिएगा, दो शब्दों के बीच केवल और केवल एक स्पेस देना है, उसके बाद शब्द, फिर एक स्पेस, फिर शब्द। ठीक है। अब नेक्स्ट पैरा की बात करते हैं। बहुत लोग बोले कि नेक्स्ट पैरा के लिए क्या 2 बार इंटर मारना है? तो नहीं दोस्तों, जैसे मान लीजिए मुझे है के बाद यहाँ पे यदि नेक्स्ट पैरा होता तो आप एक बार इंटर मारिए, एक बार केवल इंटर मारना है, उसके बाद आपको स्टार्ट कर देना है जो भी नेक्स्ट पैरा वाला है। ये वाला आपका कन्फ्यूजन दूर हुआ। और लास्ट वाला जो दोस्तों कन्फ्यूजन, बहुत बड़ा कन्फ्यूजन था, वो था डेमो वाला। डेमो के बाद मैं आपको कुछ बताऊँगा। देखिए डेमो में उस सॉफ्टवेयर को आप जैसे ही ऑन करेंगे, सॉफ्टवेयर ऑन रहता है, जैसे ही आप जाएंगे तो 1 घंटा पहले ही आप वहाँ पे जाएंगे। 1 घंटा पहले ही आपको कंप्यूटर मिल जाएगा। आपको बोला जाएगा वहाँ पे रोल नंबर डालना पड़ता है और डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ता है। रोल नंबर में अपना ओरिजिनल रोल नंबर नहीं डालना पड़ता है। जो हिंदी टाइप टेस्ट और इंग्लिश टाइप टेस्ट के जो सीधे में जो लास्ट वाला एक लिखा हुआ है HT और ET कर वही उसमें इंटर करना है। तो या तो आप उसमें टाइप करिए रोल नंबर वाले में, लेकिन रोल नंबर वाले में कैसे टाइप करेंगे, कितने की को ध्यान देंगे कि कौन सा की चल रही है या कौन सा कीबोर्ड का की नहीं यूज हो रही है। और मैं साथ बता दूं कि जो कीबोर्ड यूज हो रहा है वह प्रो डॉट का यूज हो रहा है। बहुत सारे जगह जो है मैंने पता किया है, प्रो डॉट जिस पे आप लोग टाइप कर रहे होंगे, जो 200 या 250 का मिलता है प्रो डॉट, वो है जो पुरानी वाला की होता है कीबोर्ड है, वही यूज हो रहा है। और दोस्तों मैं बता दूँ कि इसके साथ साथ मैं बता दूं आपको कि
अल्ट वाला जो बात है, अल्ट वाले से देखिए जो है ये शॉर्टकट की यूज होता है। शॉर्टकट कीज का यूज करना ही नहीं है, उसमें कहीं भी प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं आ रहा है, कुछ भी जो शॉर्टकट की से यूज होता है ऐसा कुछ भी नहीं है, सिंपल वर्ड आ रहा है, इसलिए आपको शॉर्टकट की का यूज ही नहीं करना है, अल्ट की का यूज ही नहीं करना है, क्योंकि शॉर्टकट की का जब जरूरत पड़ेगी तभी तो आप अल्ट का यूज करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो जब शॉर्टकट की का यूज ही नहीं है तो अल्ट का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। चलिए मैं आपको ये बताता हूँ कि देखिए, यदि आपका मान लीजिए कि टाइप करते समय या तो टाइप नहीं हो रहा या कंप्यूटर हैंग हो गया या कुछ भी हो गया, तो आपको वहाँ पे दबाना है अल्ट ई। अल्ट ई दबाने से आपका जो है टाइमिंग वही समाप्त, उसी जगह टाइमिंग रुक जाता है और वह जो है सॉफ्टवेयर बंद हो जाता है। तो अल्ट ई का वहाँ पे प्रयोग बताया गया है कि यदि आप अल्ट ई का यूज़ कर लेते हैं तो वहाँ पे जो है आपका टाइमिंग तुरंत रुक जाएगा और आप वहाँ पे तुरंत जो गाइड करता है वहाँ पे बताइए कि सर जो है बंद हो गया है, तो दोबारा ऑन करके आपको देगा, टाइमिंग उसी जगह से स्टार्ट हो जाएगी। जैसे यदि आप अल्ट ई नहीं दबाएंगे तो आपका टाइमिंग चलता रहेगा, याद रखिएगा। और आपको बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि जो है डेमो नहीं दिया जा रहा, तो डेमो तो नहीं दिया जा रहा, लेकिन आप थोड़ा सा ट्रिक लगाएंगे तो डेमो आप अपने तौर पे टाइप कर सकते हैं, वो भी नोट पैड में। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप वहाँ पे जाएंगे, 1 घंटा पहले आपको वहाँ पे अंदर कर लेंगे, 1 घंटा या पौना घंटा अंदर कर लेंगे, वहीं पे आप बैठे रहेंगे। लेकिन आपको करना क्या है कि आप सॉफ्टवेयर यदि खुला रहेगा तो भी आप अल्ट ई जैसे दबा देंगे, अल्ट ई, तो सॉफ्टवेयर सारा बंद हो जाएगा। इस प्रकार से देखिए दोस्तों, सॉफ्टवेयर सब बंद हो जाएगा और ये वाला जो है इस प्रकार से जो आपका डेस्कटॉप ओपन हो जाएगा। तो आपको विंडो आर दबा देना है। जैसे विंडो आर दबा देंगे आपको पता होगा इसमें यदि आप नोट पैड लिखेंगे, नोट पैड लिखकर इंटर मारेंगे तो तुरंत आपका नोट पैड ऑन हो जाएगा। तो आप उस पर टाइप करिए, क्योंकि आपके पास पौना घंटा से 1 घंटे का टाइम रहता है। आप वहाँ पे टाइप आधा घंटा आप वहाँ पे जो है डेमो के तौर पे दोस्तों टाइप कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। याद रखिएगा, अल्ट ई दबाने से तुरंत जो है सॉफ्टवेयर बंद हो जाएगा और विंडो आर दबाने के बाद, विंडो आर जैसे आप दबा देंगे सॉफ्टवेयर बंद करने के बाद, तो यहाँ पे देखिए नोट पैड लिख देंगे और इंटर मार देंगे या ओके कर देंगे तो नोट पैड इस टाइप का खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आप अपना जो भी टाइप करना है वो आप टाइप कर सकते हैं, यानी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस प्रकार से कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको मैंने बोला था कि डेमो मिल रहा है, लेकिन कुछ लोगों को यह नहीं पता है कि किस ट्रिक से आपको डेमो मिल रहा है। तो इस प्रकार से आप जो है अपना कीबोर्ड पूरा यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं कोई की ख़राब है या नहीं चल रही है, जो भी है इस प्रकार से आप कर सकते हैं। और दोस्तों मैं बता दूं कि आप जो सभी का जो है टाइपिंग एक ही समय स्टार्ट होगा, चाहे आप पहले जो है सिस्टम पे बैठे या बाद में सिस्टम बैठे, या पहले आप लॉगिन करें या बाद में लॉगिन करें, आपका जो है टाइपिंग टेस्ट के स्टार्ट का समय सभी का सेम समय पे होगा, 10 मिनट का जो है टाइपिंग होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पहली बार सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये कोई और प्रॉब्लम है और कोई कन्फ्यूजन, अब कोई कन्फ्यूजन नहीं रह गया होगा मेरे अनुसार। और दोस्तों आप कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं ले जाना है, केवल आपको एक आईडी कार्ड और अपना जो है जो एडमिट कार्ड है उसको ले जाना है और उसके अलावा कुछ भी नहीं ले जाना है। और साफ साफ मैं बता दूँ दोस्तों कि इसमें इस जो परीक्षा में है, जैसे कि आपने FTC वाला दिया होगा तो उसमें बायोमेट्रिक हो रहा था, इसमें बायोमेट्रिक नहीं हो रहा है। आप जाइए सीधे अपना आईडी कार्ड दिखाइए और जो है आईडी कार्ड में जो भी आपका है पैन कार्ड, आधार कार्ड, वो भी दिखाइए और वहाँ पे आप जाकर टाइप कर सकते हो। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। हाँ दोस्तों, मैंने एक बोला था कि एक कन्फ्यूजन नहीं क्लियर हो रहा, वो है माइनस मार्किंग वाला। जो माइनस मार्किंग का मैंने बोला था वो कोई नहीं बता पाया था वहाँ पे। मैं आज इलाहाबाद गया था, वहाँ पे कोई भी नहीं बता पाया कि माइनस मार्किंग का क्या प्रोसीजर है। तो आप इसके बारे में कोई भी जो है कमेंट ना करें, इसके बारे में मैं आपको रिप्लाई नहीं दे सकता हूँ। और आप कहीं भी जो है, जैसे आप कहीं भी अपना जो है माउस ले जाकर किसी भी अक्षर को सही कर सकते हैं, किसी भी अक्षर को टाइप कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। याद रखिएगा, आप कहीं भी बैक स्पेस का यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट में कमेंट कीजिएगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि और कोई कन्फ्यूजन है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।